मैं बहुत खुश हूँ कि लैला मजनू की कहानी आ रही है एंड लोगों के पास ये मौका है कि जिस कहानी के बारे में इतना सुना है उसकी झलकें देखी वो आकर के थिएटर में देखें। और मेरी ये रिक्वेस्ट सब लोगों से है, मीडिया से ख़ास करके, कि फ़िल्म देखने वालों को बढ़ावा दीजिए कि वो जाके थिएटर में फ़िल्म देखें। उसके बारे में बातें करना ही काफ़ी नहीं होता ना। हमारी इतनी ज़्यादा उम्र नहीं हुई है। ऑफ कोर्स मैं जिस स्कूल में था उसमें बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ आते थे एंड हमें बहुत खुशी होती थी उन्हें देखकर। मुझे उस वक्त मौका नहीं मिला कि मैं उनके साथ नाच गा सकूं। और अगर इफ़ दे लुक अप टू मी बाय एनी वे, अगर उन्हें दे एंजॉयड दिस, मुझे इस बात से ज़्यादा खुशी किसी और बात से नहीं होगी। बहुत बहुत अच्छा रहा। कुछ टाइम पहले तक ऐसा होता था कि हम उस साइड होते थे और हम ऐसे ही सवाल जवाब कर रहे होते थे, और आज इस तरफ आने का मौका मिला तो काफ़ी अच्छा रहा। बहुत अच्छा सेशन था हम लोगों का बच्चों के साथ, मज़ा आया बच्चों के। जी जी। नहीं, कोई ऐसा प्रिविलेज या प्रेशर या ऐसा कुछ नहीं है जिससे जो होता है। आई थिंक इन दोनों ने बहुत ही अंदर जा कर के एक्टिंग की है, जैसे एक्टिंग होनी चाहिए, सुपरफिशियल तरीके से नहीं किया है। और साजिद ने जिस तरह से इनको डायरेक्ट किया है वो आई थिंक दैट्स वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स अबाउट द फिल्म। एंड मुझे हमेशा लगता है कि एक्टर्स को स्टूपिड नहीं होना, मतलब डीप होना चाहिए थोड़ा। और जिस डेप्थ के साथ इन लोगों ने वो लाइटनेस भी रखी है, इट्स वेरी क्रेडिटेबल। आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट दीज टू न्यू पीपल दैट आर कमिंग इनटू द फिल्म इंडस्ट्री।